वो रेल ट्रेन है जिसमें हम सभी पैसेंजर बन के चढ़े और हम बेफिक्र होके चढ़े और आराम से वो हमें हमारे मंजिल तक लेकर गए। NIBM से पहले हमें पता नहीं था कि कैसे पढ़े, कितना पढ़े। पढ़ने को बहुत कुछ था और पता भी था कि क्या पढ़ना है, पर कितना पढ़े कि हमें हाँ सिलेक्शन हो जाए। तो वो सिर्फ NIBM में आके पता चला कि मैथ्स में क्या पढ़े, रीजनिंग में क्या पढ़े, इंग्लिश में कितना इम्पोर्टेंट है, कितना तक पढ़े, जनरल नॉलेज में GK में क्या पढ़े। हमें यहाँ पे आके हमारे कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बढ़ा कि इंटरव्यू कैसे फेस कर सकते हैं, आउटर वर्ल्ड में क्या चल रहा है, हर चीज़ यहाँ आके पता चला। तो ये बस वो एक ट्रेन है जिसमें हम सब बैठे और हम अपने मंजिल में आराम से आके पहुँच गए। तो मैं सभी स्टूडेंट से, मेरे फ्यूचर फ्रेंड्स से यही बोलना चाहूँगी कि आप जो भी NIBM में पढ़ते हैं वो सब बेफिक्र रहिए, आप लोग सबका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। बस जो भी तैयारी करते हैं मन से कीजिए और आप लोग जहाँ जाना है वहीं आप जाइएगा। थैंक यू। एक मिनट।